पुरानी खांसी, सीने में जकड़न या सांस फूलती है। कनकासव एक प्रसिद्ध आयुर्वेदिक आसव है। यह कफर और श्वासहर माना गया है। खांसी में सहायक, दमा और ब्रोंकाइटिस में उपयोगी, बलगम को ढीलाकर बाहर निकालता है। इसमें धतूरा, वासा, पिपली जैसे द्रव्य श्वसन नलिकाओं को खोलने में सहायक होते हैं। 10 से 20 ml बराबर पानी के साथ खाने के बाद लें। बच्चों गर्भावस्था में वैद्य की सलाह अवश्य लें। सब्सक्राइब करें ऐसी आयुर्वेदिक जानकारी के लिए। थैंक यू।